मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में एक सिरप कांड हुआ है जिसमें कि 21 बच्चों की जान चली गई है। कब सिरप पीने से इन 21 बच्चों की जान गई है, और जब इनकी जांच पड़ताल की गई तो पता चला जो ये कब सिरप है कोल्ड रिप, तो इसमें जो 48% है वो एक जहरीला केमिकल मिला हुआ है, जिससे कि बच्चों की किडनियां डैमेज हो गई, उनके जो अंदरूनी तंत्र है वो पूरी तरीके से डैमेज हो गए। फिर उसके बाद जब हर तरफ हंगामा घटा तो पुलिस ने एफआईआर दर्ज की कंपनी के खिलाफ। ये कंपनी चेन्नई की है, इस कंपनी का नाम श्री सन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी है। उसने कंपनी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की और इसका जो मालिक रंगनाथम गोविंद राजन, कंपनी के बारे में जांच पड़ताल की गई तो पता चला 25 अक्टूबर 1990 से ये कंपनी शुरू हुई है। और एक बात और बता दें, स्टॉक मार्केट की लिस्ट में भी इस कंपनी का नाम नहीं है। और हैरानी की बात तो ये, इस कंपनी ने 16 साल से कोई जो सालाना मीटिंग होती है कंपनी की वो तक नहीं की है। सालाना मीटिंग होती है कंपनियों की, जो रेवेन्यू होता है कंपनी का, जो प्रॉफिट और लॉस होता है, कंपनी से चुनी हुई चीजों की सालाना मीटिंग होती है, वो भी इस कंपनी ने नहीं की थी। सिरप पीने से मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में कई बच्चों की जान जाने की खबर सामने आ रही है। और ये कंपनी पहले भी बैन की जा चुकी है, लेकिन इस कंपनी ने नाम बदलकर दोबारा फिर से लाइसेंस ले लिया। एक चीज तो है, इस घटना से एक चीज साबित होती है कि हम कितनी भी बड़ी विश्वगुरु बनने की बात कर लें, कितनी बड़ी बड़ी बातें हाँक लें, लेकिन हमारी जो बेसिक चीजें हैं, जो हमें बेसिक सुधार करनी चाहिए, हम वो तक नहीं कर पा रहे हैं। अभी इतने सालों से ये कंपनी चल रही है, तो क्या सरकार को नहीं पता था, क्या प्रशासन को नहीं पता था कि 21-22 बच्चों की मौत का इंतजार किया जा रहा था कि जब ये मरे तब उसके बाद इस पर कार्रवाई की जाए। मतलब अब जिनके घर के बच्चे गए हैं, मतलब ऐसी तस्वीरें आ रही हैं कि बच्चों ने गोद में दम तोड़ दिया अपने माता पिता के। अब सोचिए उस माता पिता उस घर पे क्या बीत रही है, उनके बच्चों ने गोदों में मतलब दम तोड़े हो सिर्फ इस सिरप के चक्कर में। और आप भी, अगर अभी मौसम चेंज हो रहा है तो आप कफ और ये चीजें नॉर्मल है, तो आप भी अगर आप अपने बच्चों को पिलाते हैं तो ये चीजें देख के पिलाएं कि किसमें कितना केमिकल मिला हुआ है। हमारे यहाँ की जितनी भी ये कफ सिरप्स हैं, इनमें बड़ी मात्रा में जहरीले केमिकल मिले होते हैं। तो इसकी सही से जांच पड़ताल करें, उसके बाद ही बच्चों को इसको पिलाएं। और शर्म आनी चाहिए ऐसे प्रशासन और सरकारों को कि आप अपने देश में बेसिक सुधार नहीं कर पा रहे हैं और बड़ी बड़ी बातें आते हैं। तो कम से कम इसके जो मालिक है, जिसको गिरफ्तार किया गया है, ये जो 21-22 बच्चे मरे हैं, ये जिम्मेदार है, ये इसका मालिक, इसको कम से कम फांसी होनी चाहिए। और इसके कंपनी जुड़े जितने भी लोग हैं सबको जेल के अंदर और सख्त से सख्त कार्रवाई होनी। न्यूज चैनल खोल के देखो, चाहे टाइम्स ऑफ इंडिया हो या दैनिक भास्कर हो, हर जगह ये न्यूज मतलब आपको चलती हुई मिलेगी। इतने बुरे हालात है वहां के। आप सोचिए, जहाँ 21 बच्चों की सिर्फ सिरप पीने से जान चली गई हो।